Hello everyone, if you are new here, this is Molly and welcome to my channel. So today I'm going to create this wedding guest makeup look for beginners and I will be using mostly affordable products today to create this look. So let's see how you can create this look effortlessly. But before jumping in the main video, if you are new here, please take a moment to subscribe to my channel and hit the bell icon. It's absolutely free. Now further ado, let's get started. So before makeup, skincare is very important, guys. So here I'm using Good Vibes toner. It's a very good toner. And after that, I'm using Good Vibes vitamin C plus vitamin B3 serum. It's a very good serum for oily skin. I'm personally oily skin, so I definitely recommend this particular serum. It's very, very, very affordable and it's very, very, very nice serum. So you can use it and acche se massage kar lo, and after that 2 to 3 minutes wait kar lo. कुछ भी अप्लाई करने से पहले. सो हियर आई एम यूजिंग प्लम मैटिफाइंग मॉइस्चराइजर. इट्स अ वेरी नाइस मैटिफाइंग मॉइस्चराइजर. तो लुक थोड़ा सा मैट चाहिए मुझे, सो दैट्स व्हाई आई एम यूजिंग दिस. सो रात को ये यूज़ करना काफ़ी अच्छा है. आफ्टर दैट आई एम यूजिंग फेसेस कनाडा प्राइमर. इट्स अ वेरी गुड प्राइमर, ऑल्दो आई लाइक द लॉरियल वन, बट आई थिंक फेसेस कनाडा प्राइमर इज़ ऑल्सो वेरी गुड फॉर लाइक लॉन्ग लास्टिंग मेकअप अप टू 8 hours. So today I'm mixing 2 foundation. One is Maybelline Fit Me Foundation in the shade 310 Sun Beige and another one is L'Oreal Infallible Foundation. So all the product links are available in the description box, guys. So firstly have a look and after that you can check the product if you want to have any one of these products. So here I'm blending it with the help of a beauty blender. So face, neck and ear, tino hi bahut important hai guys. Ek bhi miss mat karna, warna bahut zyada aur dikhne wala hai. सो अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ. हियर आई एम यूजिंग लैक्मे एब्सोल्यूट मूज कंसीलर. And I'm applying this to hide my pimple causing marks and to highlight the under eye area. So उसको अच्छे से place कर लूँगी जहाँ जहाँ पर मुझे actually ज़रूरत है. Pigmentations बहुत सारे होते हैं. So yeah. After that same beauty blender की हेल्प से उसको अच्छे से blend कर लूँगी. सो आफ्टर दैट चलिए चलते हैं आईब्रो पे. सो हियर आई एम टेकिंग द हिलरी रोडा आईब्रो पैलेट. इट्स अ वेरी गुड आईब्रो पैलेट फॉर बिगिनर्स एंड इट हैज़ 2 ब्यूटिफुल शेड्स. सो यू कैन यूज़ इट फॉर योर लाइक नेचुरल लुक ऑफ आईब्रो. सो उसके बाद मैं क्रीम कंसीलर को लेते हुए मैं आईब्रो को शार्प करने के लिए अपने क्रीज पे एंड आईलिड पे अच्छे से एक कंसीलर प्लेस कर लूँगी, क्योंकि इसके बाद आई विल गो स्ट्रेट टू द आई शेडो. So here I'm using a flat top brush. So for today's look I will be using Lakme Absolute Illuminating Eyeshadow Palette. It has some beautiful transition, shimmery and matte shades. So ek transition shade ko lete hue main apni crease pe pehle place kar lungi. Here I have taken a fluffy blending brush and usko acche se main buff kar rahi hu usi transition shade ko. After that I'm taking a small fluffy blending brush and I'm placing the pigmented pink shade on the eyelid. I'm not using any type of concealer or something like that, just a little bit smoky eye look I'm trying to create with the pink and transition shades. So here I'm taking Nykaa green liner. This is a very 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 good liner. बहुत देर तक रहती है, up to 12 hours तक stay करता है and smudge proof है, waterproof है. अगर आप water से धो भी लोगे तो भी ये नहीं जाने वाला है, बहुत ही ज़्यादा you know stubborn है. So I'm placing it and मैं थोड़ा सा आज bold eyeliner look करने वाली हूँ and ये थोड़ा सा reverse eyeliner tutorial होने वाला है आपके लिए. तो अगर आप अलग से कोई reverse eyeliner tutorial चाहते हो तो let me know in the comment section. So मैं आज green liner को lash line
एंड वाटर लाइन दोनों में ही प्लेस कर रही हूँ एंड थोड़ा सा विंग कर रही हूँ। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ कॉस्मिक का काजल, ये काफ़ी अच्छा काजल नहीं है सो इसको मैं सिर्फ वाटर लाइन में यूज़ कर रही हूँ। एंड हियर आई एम टेकिंग कैल पेंसिल लाइनर और पेन लाइनर, कुछ भी कह सकते हो। सो हियर आई एम मेकिंग अ वेरी थिन लाइनर क्योंकि मैंने आज रिवर्स लाइनर किया है, तो लोअर लैश लाइन का जो लाइनर है वो थोड़ा सा थिक होगा एंड अपर लैश लाइन का जो लाइनर है वो थोड़ा सा थिन होगा। सो एज यू कैन सी आई एम क्रिएटिंग अ वेरी थिन विंग लाइनर। इट्स टाइम फॉर प्रेप योर लैशेज फॉर द फॉल सीज एंड हियर आई एम टेकिंग द वेट एंड वाइल्ड मेगा प्रोटीन मस्कारा, ऐसा ही कुछ नाम है, हाँ मेगा प्रोटीन मस्कारा। इट्स अ वेरी गुड एंड वाटर प्रूफ मस्कारा, बहुत देर तक स्टे करता है, अप टू 10 आवर्स। सो वाटर प्रूफ है, स्मच प्रूफ है एंड थोड़ा छोटा छोटा जो ग्रैन्यूल्स निकलता है ना वो भी नहीं निकलता है इस मस्कारा से। सो दिस इज़ अ वेरी अफोर्डेबल एंड गुड मस्कारा। सो यहाँ पे मैंने फॉल्सेस लगा लिया है एंड एज यू कैन सी थोड़ा सा लेंदी फॉल्सेस लगाया है मैंने यहाँ पे क्योंकि काफ़ी अच्छा जा रहा था इसके साथ। सो हियर आई एम टेकिंग लैक्मे 9 to 5 मैट कॉम्पैक्ट पाउडर टू सेट द फाउंडेशन एंड कंसीलर। सो अच्छे से उसको प्लेस कर रही हूँ फेस, नेक एंड ईयर पे। सो हियर आई एम टेकिंग शुगर कॉन्टोर डिफोर्सिव पैलेट इन द शेड 02 सटल समिट एंड आई विल बी टेकिंग द ब्रॉन्जर एंड द ब्लश फ्रॉम हियर। सो फॉर हाईलाइटर टुडे आई एम टेकिंग मेबलिन मास्टर क्रोम हाईलाइटर इन दिस शेड रोज गोल्ड मोल्टेन। इट्स अ ब्यूटिफुल पिंक कंटर टोन हाईलाइटर गाइज, तो अगर आप फेयर टू मीडियम स्किन टोन हो डेफिनेटली गो फॉर दिस। दिस इज़ अ वेरी ब्यूटिफुल पिगमेंटेड हाईलाइटर एंड दिस वन इज़ माई वन ऑफ माई वॉट शुड आई से बेस्ट हाईलाइटर इन माई होल एंटायर हाईलाइटर कलेक्शन। सो हियर आई एम प्लेसिंग द हाईलाइटर ओवर द ब्राउ बोन एरिया, ब्रिज ऑफ द नोज, टिप ऑफ द नोज, एपल ऑफ द चेक्स, क्यूपिड बोज एंड इनर कॉर्नर ऑफ माई आईज। नेक्स्ट आई एम टेकिंग मेबलिन सुपरस्टे मैट इंक इन द शेड सिडक्ट्रेस। इट्स अ ब्यूटिफुल ब्राउनिश न्यूड शेड एंड दिस इज परफेक्ट फॉर एनी टाइप ऑफ स्किन टोन, वेदर यू आर फेयर, वेदर यू आर विटिश और डस्की और मीडियम स्किन टोन, डजेंट मैटर, इट विल गो विथ ईच एंड एवरी स्किन टोन। एंड अगर आप शादी में जा रहे हैं यू नो कि आप खाओगे, धोगे, सोगे, रोगे, कुछ भी करोगे, कुछ नहीं होगा, इसका 1 इंच भी इधर से उधर नहीं होगा, दैट मच सुपर स्टे इट इज़। सो हियर आई एम टेकिंग लॉरियल इनफैलेबल सेटिंग स्प्रे टू सेट द होल मेकअप एंड या दिस इज माई कम्प्लीटेड फाइनल लुक गाइज। बिंदी ब्लू ड्रेस, झुमका, कम्प्लीट इंडियन अटायर एंड या आई होप यू गाइज रियली एंजॉय योर वॉचिंग दिस वीडियो। सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू गिव इट अ थम्स अप, डोंट फॉरगेट टू कमेंट डाउन बिलो दैट हाउ एम आई लुकिंग टुडे एंड यू कैन शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड या डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल एज वेल एंड आई विल सी इन माई नेक्स्ट वीडियो। अंटिल वी मीट नेक्स्ट टाइम, लव यू ऑल, स्टे हैप्पी, स्टे ब्यूटिफुल, टेक केयर, बाय बाय।